नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 24 प्राइम खबर कानपुर नगर से। सिविल डिफेंस के सायरन बजाने के पश्चात ब्लैकआउट सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। रात्रि 9:30 बजे से 10 बजे तक जनपद कानपुर नगर में सिविल डिफेंस के सायरन के बाद ब्लैकआउट आवास सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। इस दौरान जिलाधिकारी आवास समेत जनपद में समस्त सरकारी एवं गैर सरकारी कार्यालयों की विद्युत आपूर्ति अस्थायी रूप से बंद रही। नागरिकों ने इस अभ्यास में पूर्ण सहयोग देते हुए अपने घरों, दुकानों और बाजारों की लाइटें बंद रखी, जिससे संपूर्ण क्षेत्र अंधकारमय रहा। साथ ही नगर निगम द्वारा संचालित सभी स्ट्रीट लाइट भी नियमानुसार बंद कर दी गई।